सोचो अगर आप अपना ऑफिस एक छोटा क्यूबिकल छोड़ के पहाड़ों में बना लो, बीर बिलिंग के तत्वबीर रिसोर्ट में, तो कैसा रहेगा? रिलायबल वाईफाई, मीटिंग रूम और माउंटेन्स का सुकून जहाँ सब एक साथ मिलता है। लग्जरी टेंट्स और डिलक्स रूम्स में बैठ के आप अपना काम करो और ब्रेक में निकल जाओ पहाड़ एक्सप्लोर करने। सनराइज या सनसेट, माउंटेन या ग्रीन वैली व्यूज, यहाँ सब कुछ है। मतलब आपके लिए वॉक और रिचार्ज का एक परफेक्ट पैकेज है बीर बिलिंग का तत्वबीर रिसोर्ट।